दोस्तों कैसे हो आप। वेलकम बैक टू द चैनल। और आज हमारे पास हम बिल्ड करने वाले एक कंप्यूटर जो कि एक हमारा बजट सेगमेंट में होने वाला है। तो इसके लिए हमने लिया है AMD 3200G। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, जो कि 4 कोर एंड 4 थ्रेड्स के साथ आता है। अच्छा प्रोसेसर है, हमने इसको लिया हुआ है। और हमने मदरबोर्ड में MSI का A520MA प्रो सीरीज़ का मदरबोर्ड लिया हुआ है। और इसी के साथ हमने हमारा बजट कम है, इसके लिए इसमें हमने अभी टेम्प्रेरी वाइज के लिए 500 GB का एक हार्ड डिस्क लगाने वाले हैं, जो कि कंसिस्टेंस का आता है। और एक हमने DDR4 का 4 GB का रैम लिया हुआ है। तो चलो एक एक करके सब अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं हमें क्या क्या देखने को मिलता है और नहीं मिलता। तो एक काम करते हैं, पहले हम इसको काट लेते हैं। ये बेसिकली सील है इसका, ये कट चुका है। इसको खोलते हैं तो कुछ ऐसा होता है। इसमें हमें इसको साइड में रखते, और ये है हमारा मेरे पास कुछ पेपर वर्क्स हमारे हाथ में है कुछ, इसको हम साइड में रख देते हैं। और ये है हमारा प्रोसेसर AMD 3, आपको तरीके में अच्छे से बता देता हूँ। AMD 3 3200G। पीछे से मुझे ऐसा दिखने में है, जैसे नॉर्मल रहता ही है वैसा है। इसको साइड में रख देते हैं। और ये डब्बे पे एक बार नज़र देख लेते हैं। इसमें फ़ैन है, आपको दिख रहा होगा AMD लिखा है। इसको खोलते हैं। और ये जो है, इसको आप ज़रा ध्यान से यूज़ करिएगा, ये क्योंकि एक थर्मल पेस्ट लगा हुआ है। तो इसको मैं बोलूँगा आप जब तक फ़ैन ना लगा, मैं तो कहूँगा इसको ऐसा करके आप जैसा पैकेज में था आप वैसे ही इसको रखो तो अच्छा होगा। तो भी बेसिकली इसको साइड में रखते हैं। और ये हमारा AMD का फ़ैन, इसको भी अब हम साइड में रखते हैं। और अब मदरबोर्ड को ज़रा देख लेते हैं। तो ज़रा मदरबोर्ड को भी हम खोल के देख लेते हैं। ये MSI का है। अपना मदरबोर्ड है, इसको साइड में रखते हैं। इसके साथ साथ हमें जो मिलता है, ये पीछे का जो रखता है कैबिनेट के वो वाला है। स्टिकर्स है, थोड़े स्क्रूज है। ये स्क्रू ज़्यादा आई थिंक ये NVMe का जो स्लॉट है M.2 SSD जो लगाते हैं उसमें काम आएगा। इसको भी हम साइड में रखते हैं। और ये केबल भी हमारे काम का है। और मैनुअल गार्डन थोड़े ये रखे हुए, तो इन लोग को हम अंदर ही रख देते हैं अभी के लिए। चलो इसके बाद खोल के देखते हैं। तो जल्दी से इसके बाद खोल लेता हूँ। तो आप एक, मैं आपको अच्छे के लिए कहूँगा, एक आपको ये वाला जो फॉर्म टाइप का ले लेना है, स्पंज टाइप का, जिसके ऊपर आपको ये मदरबोर्ड को रखना है। यहाँ से हम रख देंगे इसको। तो चलो अब हम प्रोसेसर को इसमें लगाते हैं। ये रहा हमारा प्रोसेसर। ये है हमारा बीस्ट, विच इज़ द AMD 3200G ऑफ, मतलब इट्स अ टाइप ऑफ ड्रीम फॉर मी, क्योंकि जिस प्रोसेसर को मैं सिर्फ मोबाइल्स एंड कंप्यूटर्स में भी देखता था, आज वो मेरे हाथ में काफ़ी एक हैवी एंड सॉलिड सा फील आ रहा है इसको उठाने पे। तो चलो इसको भी लगा। तो आपको ये करना है, यहाँ पे ये जो मार्किंग है स्टार जैसे, ये आपके मदरबोर्ड के ऑन दिस तरफ के आसपास रहेगा। ये जो है ना छोटा सा यहाँ पे रहेगा। तो हम इसके हिसाब से इसको सेट कर देते हैं। अब कैमरा ग्लिच कर रहा है। कुछ करना नहीं, आपको बस ऐसे करके लगा देना है। जस्ट इसको ऐसे करके लगा के छोड़ देना है।
और एक बार मैं कहूँगा ऐसे उल्टा सीधा करके आपको देख लेना है कि अच्छे से फिट हुआ है क्या नहीं। जैसा हमारा वाला फिट हो चुका है तो अभी अच्छे से हो गया। अब हमें ये जो स्क्रूज़ है ये दो हमें निकाल के अब इस जो AMD का हमारा फ़ैन है इस फ़ैन को लगाना होगा। तो चलो इसको थोड़ा जल्दी से खोल देते हैं। तो अभी वो खुल चुका है, इसलिए कुछ ऐसा खुलने के बाद हो जाता है। तो हम करेंगे ये कि हमारा जो फ़ैन है इसको हम एकदम आराम से लेके लगा देंगे। याद रखना ये जो AMD लिखा हुआ है वो आपको थर्मल पेस्ट थोड़ा सा हाथ में आ गया, सिर्फ सबके थोड़ा सा लगने पे कुछ होता नहीं है वैसा, ये कुछ ऐसा मैं कहूँगा कि AMD जो है इस तरफ आप रख के करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। जिस टाइप से आप रख दो एंड बस करना ये कि और इसके स्क्रूज को आप लगा देना है। हमने ये फ़ैन लगा दिया है और अभी ये जो हमारा पिन है बेसिकली इसको हमें इस वाले पिन के साथ लगा देना है। ये ऊपर की तरफ है एक CPU फ़ैन 1 लिखा हुआ है, यहाँ पे लगाना होगा। ऐसे करके आपको लगा देना, इजी होता है, ऐसा कुछ है नहीं इसको लगाने की। ऐसा रख देते हैं, यानी काम करते हैं। दोस्तों हम रैम को लगा देते हैं। तो ये हमारा रैम है हाइनिक्स कंपनी का, हमने 4GB वाला अभी टेम्प्रेरी वाइज रैम लिया, इसके बाद हम अपग्रेड कर देंगे बाद में। जल्दी से ब्रेक कर लेते हैं, हो गया ब्रेक। तो ये हमारा DDR4 हाइनिक्स का 4GB वाला रैम, इसको जल्दी सब लगा देते हैं। हम बेसिकली इसको हमें ये वाले पोजीशन पे लगाना होगा। रैम लगाना सबसे इजी काम होता है फ्रॉम माय ओपिनियन। कुछ इस तरह से बैठ जाएगा, बैठने के बाद आपको बस इसको लॉक कर देना होता है। ये और भी अभी तक जाएगा अंदर। हाँ, ऐसे करके आप ऑटोमेटिकली ये लॉक हो जाएगा। अब हमारा इसमें का जो काम था ये हमारा कंप्लीट हो चुका। अब हमारे कैबिनेट की बारी है। कैबिनेट के अंदर हमें इसको बेस पूरा का पूरा असेंबल करना पड़ेगा, तो जल्दी से कैबिनेट को निकाल। हमने अपने इसके लिए जेब्रॉनिक का ZBM वाला कैबिनेट लिया हुआ है, ब्लैक कलर पे कुछ ऐसा है। तो जल्दी से एक्चुअली
हमने ख़रीदने के टाइम में इसको एक बार उन्होंने कहा था एक बार खोल के चेक कर लेते, तो उसके लिए खोला गया था वापस पर। चलो अब इसको निकालते जल्दी से। कुछ ऐसा है हमारा कैबिनेट, सामने से और साइड से भी, पीछे का तो जैसा होता है वैसे ही है। तो चलो अब एक काम करते, पहले हम इस जो ये वाला जो MSI का है जो पीछे लगता है, इसको हम लगा देते जल्दी से। पहले इसको निकाल लेते हैं पैकेट से। तो अभी काम करते हैं, अब इसके स्क्रूज को जब तक जल्दी से खोल। और दोस्तों ये कैबिनेट के यहाँ पे आपको स्क्रूज का ये मिलेगा, इसको आपको निकाल लेना है। तो मैं एक्चुअली इसको काट ही दूँगा। तो ये वाला कुछ जैसे लगा दिया हम लोगों ने। मदरबोर्ड को लगाने से पहले हम लोग को जो स्क्रूज मिले हुए हैं, कुछ इस टाइप के स्क्रूज हमारे पास मिले रहेंगे, आपको बता देता हूँ मैं। तो इसको हमें पहले ये जो यहाँ पे हमें 4 साइड पे हमें लगा देना है, ताकि मदरबोर्ड को हम हुक कर सकें। हार्ड डिस्क है 500 GB का कंसिस्टेंस का, इसको जल्दी से निकाल देते हैं हम। ऐसा हमें स्टिकर मिला है, तो इसको हम जल्दी से ब्रेक कर लेते हैं। जैसा वो होता है निकल के। तो कुछ ऐसा होता है हमारा हार्ड डिस्क 500 GB वाला। इसको जल्दी से हम सेट कर लेते हैं। सो दोस्तों एक्चुअली मैंने वीडियो को स्टार्ट करना है भूल गया, जब मैं हार्ड डिस्क से ना पूरा जो मैंने PSU को जब इसमें कनेक्ट किया, तो उसके लिए आई एम सॉरी फॉर डैट। बट हाँ, ये पूरा का पूरा हमने सेटअप कर दिया और अब हमने जब चालू किया तो ये चालू हो चुका है। और आप इसका एक बार लुक देख लो सामने की तरफ से, एंड पीछे का जो लाइट फ़ैन वाला जो है उसको भी देख लो, RGB फ़ैन को। तो फाइनली दोस्तों हमारे जो PC है फाइनली कंप्लीट हो चुका है। और इस PC को हमें बनाने के लिए ऑलमोस्ट 19,000 रुपीज़ का खर्चा हुआ है। सिर्फ CPU का, कीबोर्ड माउस एंड मॉनिटर का प्राइस अलग होता है, जिसको जैसा चाहिए वो हिसाब से आप ले सकते हो। तो हाँ, 19,000 के अंदर हमने इसको बना दिया वो टोटली। बट हाँ, क्योंकि ये हार्ड डिस्क में इसका विंडोज़ इंस्टॉल है, तो ये हाँ विंडोज़ को एंड बूट करने में थोड़ा टाइम लगाता है, उतना फास्ट कर नहीं पा रहा जैसे एक SSD कर पाता है। तो उसको हम बाद में अपग्रेड करने वाले। तो अभी के लिए आप एक बार देख लो, हमने विंडोज़ 10 प्रो को इंस्टॉल करके रखा है। तो एक बार स्टार्ट करते हुए बताते हैं हम आपको कि कैसे देखने में लगता है। जानी थी बोली तो ये हमने जो मॉनिटर यूज़ किया है, ये हमारा एसर का SEO सीरीज़ का मॉनिटर है, जो कि स्लिम ट्रिम डिज़ाइन में आता है। और हमारा कीबोर्ड माउस जो है इंटेक्स कंपनी का हमने कॉम्बो उठाया हुआ है, जिसका आपको अनबॉक्सिंग रिव्यू आपको मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा हमारे इसी चैनल में। आई बटन में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। और हाँ, हमने जो भी कंपोनेंट्स हमने परचेस किया उस सभी के लिंक्स आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अब जल्दी आप वहाँ से भी जाके खरीद सकते हैं। आई होप यू गाइज एंजॉय दिस वीडियो।